अबे उठ, आज का दिन है कुछ बदलने का। उठ जा, आज का दिन है कुछ कर गुजरने का। जिंदगी को बदलने का, अपने सपने को पाने का, अपनी बुराइयों को मौत के घाट उतारने का। उठ जा, क्योंकि सोने से कुछ नहीं बदलेगा, उठकर ही तेरा खून खोलेगा। सोने से तेरा खून बर्फ बन जाएगा। फिर सोच जिंदगी में क्या कर पाएगा। अगर समय से पहले उठ गया तो इन सबसे काफी आगे हो जाएगा, नहीं तो तुम सबसे पीछे रह जाएगा। सोच मत, अब तू बस 5 मिनट में उठ जाएगा। ये 5 मिनट तेरा पूरा दिन खा जाएगा। अब मत कर कोई बहाना और ना कर खुद के साथ कोई झोल, नहीं तो कैसे पाएगा तू अपना ये गोल। अब तो उठ जा भाई, नहीं तो पूरी जिंदगी सोते रह जाएगा।